Jenner and dear student, this is your computer content. Today I am going to start the chapter first. That name is Fundamental of Computer System. In this chapter, we have to learn about the hardware, software and the programming language. But first, we have to learn about the hardware. Student, as all we know that computer is an electronic device which consists of hardware and software. And what is the hardware? Hardware component describes the physical part of the computer, whereas software control the hardware and run on the operating system. First, hardware. Hardware refers to the physical and tangible component of the computer, as I tell you. For example, component that can see and touch. वो component जिसको हम देख सकते हैं और touch कर सकते हैं वो क्या कहलाते हैं? Hardware. In computer component, just like monitor, keyboard, CPU, UPS, mouse, these are the hardware part of the computer. In this part, we can see and touch. In hardware, first is input device. What is the input device? The device which are used to input the data and program in the computer are known as input device. वो device जिसके माध्यम से हम computer को instruct करते हैं, data देते हैं, वो हमारे input device होती हैं. First is keyboard. Everyone know that what the keyboard and this type of work we have to do with the help of the keyboard. Keyboard is an input device and with the help of the keyboard we input the data on the computer screen. And data means we have also write the letters, number, symbol, a special function and anything. Second is a mouse. Mouse is also an input device. It's also called a pointing device. With the help of the mouse we can draw, color, select, point the different thing on the computer screen. There are two type of the mouse. First is ball or mechanical mouse. Second is optical mouse. Now next is trackball. Student, what is the trackball? Trackball is also just like the mouse. But mouse mein kya hota hai ki mouse ko hum idhar udhar ya mouse pad mein move karke mouse pointer ko control karte hain. But ट्रैकबॉल में क्या होता है, इट्स ऑल्सो जस्ट लाइक द माउस, बट इसमें एक बॉल लगी होती है जिसमें मुझे ट्रैकबॉल को पूरा नहीं घुमाने की ज़रूरत होती है, सिर्फ उस बॉल से ही हम माउस पॉइंटर को कंट्रोल करते हैं. नेक्स्ट इज जॉयस्टिक. व्हाट इज़ द जॉयस्टिक? जॉयस्टिक इज एन इनपुट डिवाइस दैट कैन बी यूज फॉर कंट्रोलिंग द मूवमेंट ऑफ द पॉइंटर ऑन द कंप्यूटर स्क्रीन. यानी हमारे जॉयस्टिक क्या करता है, हमारे पॉइंटर को कंप्यूटर स्क्रीन में जो भी मूवमेंट होता है उसको कंट्रोल करने का काम करता है. इट इज़ मोस्टली यूज फॉर गेमिंग एप्लीकेशन प्रोग्राम. व्हेन वी हैव टू प्ले द ऑनलाइन गेम, जब हम लोग कभी गेम खेलते हैं तब ज़्यादातर हम लोग जॉयस्टिक का यूज़ करते हैं. नेक्स्ट इज़ अ लाइट पेन. This is also an input device. What is the light pen? I think everyone see the light pen in your smart class. Teacher is use the light pen for write in the computer screen. Light pen की help से हम computer screen में कुछ भी लिख सकते हैं. Next is scanner. What the mean of the scanner? Means scan anything. Scanner का मतलब है कि scanner is used to enter the information directly into the computer memory. यानी computer memory में जो भी information है यानी soft copy में scanner को scan करता है और उसकी xerox machine के through हम work करके उसकी hard copy निकाल लेते हैं. Next is barcode reader. What is the barcode reader? Barcode is a handheld scanner machine. एक हैंडहेल्ड स्कैनर मशीन है. हैंडहेल्ड मतलब इसको हाथ में लेके यूज़ किया जाता है, हाथ में पकड़ के, जिसके थ्रू हम किसी भी प्रोडक्ट के बारकोड को रीड करने का काम करते हैं. नेक्स्ट इज टच स्क्रीन. आई थिंक एवरीवन नो अबाउट द टच स्क्रीन.
We have to use the touch screen phone. Touch screen panel is transparent plate which is fitted over the CRT. CRT means cathode ray tube. It is sensitive to the pressure. यानी कि हमारे पास टच स्क्रीन फ़ोन भी होता है जिसमें हम टच फिंगर से टच करके उस पर वर्क करते हैं. जस्ट लाइक ATM मशीन, मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, टैबलेट, यू कैन ऑल्सो ऑन द टच. नेक्स्ट इज OCR. OCR इज वॉट? ऑप्टिकल मार्क रीडर. सॉरी, OCR मीन्स ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर. इट इज डिवाइस विच कन्वर्ट द डेटा ऑन पेपर इनटू द डिजिटल फॉर्मेट. ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर क्या होता है? जो भी हमारे हार्ड कॉपी में डेटा लिखा हुआ होता है, ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर के थ्रू इसको रीड करके डिजिटल फॉर्मेट में क्या करता है? कन्वर्ट करने का काम करता है. ये हमारे कैरेक्टर को, टेक्स्ट को स्कैन करता है. नेक्स्ट इज ऑप्टिकल मार्क रीडर, यानी OMR. दिस इज द कैपेबल टू रीडिंग प्री स्पेसिफाइड मार्क मेड बाई पेंसिल और पेन विच इज़ द हेल्प ऑफ द लाइट. स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी एग्ज़ाम में OMR सीट मिलती है जिसमें आप लोग बबल्स फिल करते हैं, तो वो उन बबल्स को हम किसी ब्लैक पेन या पेंसिल से फिल करते हैं. उनको रीड करने का काम कौन करता है? OMR, यानी ऑप्टिकल मार्क रीडर. नेक्स्ट इज माइक्रोफोन. एवरीवन नो दैट अबाउट द माइक्रोफोन. इट कन्वर्ट स्पोकन वर्ड इनटू द मशीन लैंग्वेज. यानी माइक्रोफोन क्या करता है? हमारी बातों को माइक्रोफोन में अगर हम बोलते हैं तो हमारी बात हमें लाउडली सुनाई देती है. नेक्स्ट इज डिजिटल कैमरा. इट इज कन्वर्ट ग्राफिक डायरेक्टली इनटू द डिजिटल फॉर्म. नेक्स्ट इज मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, मीन्स MICR. ये क्या होता है? अ स्पेशल टाइप ऑफ इनपुट डिवाइस. दिस मेनली फाइंड एप्लीकेशन इन बैंकिंग एरिया. ज़्यादातर इसका यूज़ कहाँ पे होता है? बैंकिंग एरिया में, यानी चेक वगैरह में जो नीचे बैंक्स के कोड लिखे होते हैं वो मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन के थ्रू ही लिखे होते हैं. स्टूडेंट, टुडे वी हैव टू नो अबाउट द इनपुट डिवाइस. इन नेक्स्ट क्लास वी हैव टू लर्न अबाउट द आउटपुट डिवाइस. थैंक यू.